हाय गाइस, तो मैं एक सीरीज स्टार्ट करने वाली हूँ जिसमें हम बात करने वाले हैं कि बेबी को बारिश के मौसम में बीमार होने से, सर्दी खांसी जुकाम एंड वायरल से किस तरीके से बचाएं। तो दिस इज द फर्स्ट एपिसोड ऑफ दैट सीरीज। तो बेबी को आप रेनी सीजन में सर्दी खांसी एंड वायरल फीवर से बचाने के लिए जब भी बेबी को कहीं पे भी बाहर लेके जाते हैं तो आपको हमेशा अपने साथ में एक अम्ब्रेला कैरी करना है। बारिश हो या ना हो, हमेशा अपने बैग में, अपने व्हीकल में, कार में एक अम्ब्रेला जरूर से रखें ना। आप बेबी को जब भी बाहर कहीं लेके निकलते हैं एंड अगर इनकेस बारिश वगैरह में आप या बेबी भीग जाते हैं तो आप ना तुरंत बेबी के जो कपड़े हैं वो चेंज करते। तो आप हमेशा अपने साथ में एक्स्ट्रा पेयर ऑफ क्लोथ कैरी करें जहाँ पे भी आप बेबी को लेके जा रहे हैं। अगर गीला हो जाता है बेबी किसी भी वजह से तो बेबी के कपड़े तुरंत चेंज कर दो, उससे बेबी को अपना सर्दी खांसी होने से बचा सकते हैं।